हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज की वीडियो में आपके लिए लेके आऊँ कि हम कैसे अलार्म रिंगटोन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। चलिए आज मैं आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो गाइस आपको क्या लेना है, आपको यहाँ पे जाना मोबाइल सेटिंग पे। तो गाइस हम यहाँ पे मोबाइल सेटिंग पे चलते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपको मोबाइल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसको हम क्या लें पहले ओपन। तो गाइस चलिए गाइस यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो गाइस आपको यहाँ पे मोबाइल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको हम ओपन कर लेंगे। ओपन कर लेने के बाद आपको गाइस क्या कर लेंगे, जैसे देख सकते हैं आपको यहाँ पे काफ़ी सारे फंक्शंस मिल जाते हैं, जिसमें से आपको गाइस क्या करना है, साउंड्स ऑफ वाइब्रेट पे जाना है। तो गाइस आपको यहाँ पे साउंड्स ऑफ वाइब्रेट पे लेके चलते हैं। तो गाइस आपको यहाँ पे साउंड्स ऑफ वाइब्रेट का ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसको हम क्या लें ओपन। ओपन कर लेने के बाद आपको गाइस क्या लेना है, नीचे जाना है। नीचे जाना है आपको यहाँ मिल रहा है अलार्म सेटिंग, जिसको हम क्या अलार्म रिंगटोन। तो गाइस इसको ओपन कर लेंगे। ओपन कर लेने के बाद आपको गाइस क्या करना है, जैसे देख सकते हैं गाइस आपको यहाँ पे क्या करना है कस्टमाइज। तो कस्टमाइज का ऑप्शन दिया गया, इस पर क्लिक करके ये वाला क्लिक कर लेंगे। गाइस आपका दिया गया है, इससे हम बैक आ जाएंगे। बैक आने बाद जो आपका अलार्म रिंगटोन आप कस्टमाइज हो चुका है। गाइस यहीं पे हमारी वीडियो समाप्त होती है, और अगली वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू।